सही से लगा, सही से। हाँ जरूर चलो फिर ना। चलो देखते हैं पंचर कैसा क्या है। दुकान तो बढ़ा दिए हैं। चलो तुम्हारे लिए दुकान भी खोल लेंगे हम। खुल गया यहाँ से। चलो हाँ डालते हैं। हाँ देखते हैं पंचर कहाँ है। रात का समय है। हाय गाइस, कैसे हो आप सभी? अगर नए हो तो वीडियो को चैनल को सब्सक्राइब करना और लाइक करना। वीडियो को ज़्यादा और डाल दिया जैसे आप तो करेंगे स्टार्ट नहीं फटा। पंचर लगा के दिखाएंगे। पंचर हो चुका है, चेक कर लेंगे। यहाँ पंचर है, इसको ले लेता हूँ। मार दिए चौक। पंचर कैसे लगा तो लगा के दिखा रहा हूँ। यहाँ पे पंचर है, 2 पंचर इसमें है। काफी बड़ा है। उसको लगाएंगे ये पंचर। इसको ऐसे भर लेना है और जहाँ पे निकल रहा है हवा वहाँ पे थोड़ा छेद कर लेना है। और ज़्यादा बड़ा छेद मत करना क्योंकि हम तो ऐसे लगाएंगे। अपना अपना ट्रिक है। मैं डायरेक्ट लगा दिया हूँ। क्योंकि जहाँ पे जैसा लगता है पंचर वैसा लगाएगा। ये काट देंगे यहाँ से। ये काट दिया हूँ, देख देते हैं। अब लीक नहीं हो रहा, पहले ज़्यादा हो रहा था। अब दूसरा वाला देखिए यहाँ पे, ये यहाँ पे ये लीक हो रहा है। यहाँ भी लगा देंगे। आज दिन से कोई ब्लॉग नहीं बना पाया था तो रात में बनाया है ब्लॉग। लग गया पंचर यहाँ पे। ओके, लाइक करना, वीडियो दबा के ना दोस्तों। आज वीडियो में इतना ही। तो आप लोग चलिए दोस्तों, आपको दूसरी गाड़ी में दिखा रहा हूँ पंचर कैसे लगाते हैं। उसमें मैं 2-3 पंचर हैं, चेक किया था। तो चलिए दिखाते हैं। तो यहाँ से पानी ले लिया, बोतल ले लिया और अपना पंचर का जुगाड़ सब ले लिया हूँ। तो पूरा वीडियो इंजन को चेक किया जा रहा है। पंचर लगा के दिखाएंगे कैसे लगता है ट्यूबलेस इनको। देखिए कैसे पंचर लीक हो रखा है। ऊपर भी है। हाँ, और यहाँ भी है, घंटा है। तो लगाएंगे इसमें। ये वाला लगा देंगे। हाँ जी सर, हाँ जी सर, हुक्म करो। पंचर लग जाएगा सर। तो लगाएंगे। तो कील लगा हुआ है, तो इसको निकाल देना। कील उल निकाल देना। ये निकाल रहा हूँ। चलाओ तुम तो इसको और गाना पकड़ेगा तो ये ऐसे पकड़ लो ना। यादव जी को दे दो। आपको ना बनाने तो यहाँ पे
अरे ब्रेक लगाओ यार, घूम रहा है। बॉडी घंडोली काम कर रही हूँ। कैमरे नहीं थे, फोटो जब वीडियो बोलते थे यार। अरे ये पाया रे, वो करेगा। हां नीचे पेज पे आता है। मेरे फोन को कर दिया मिलेगा जो इनके फोन में क्या देना आता है, हमें के डेली आता है। डिटेल मिस्त्री के नाम से देखना कभी भी मैसेज नहीं आ जाता है। तो यहाँ लग गया पंचर। पकड़ लो, टायर को ब्रेक लगा लो ना। चल ले। बताओ ना, ब्रेक लगा दो, इनको पता नहीं क्या मिल रहा है। यहाँ पे भी है क्या? ये पंचर लगाएंगे क्योंकि लीक हो रखे हैं वहाँ पे ना। अरे ये क्या कर रहा है? सबको पेंच निकालता है, पेंच लगा रहा है। क्योंकि लीक हो रखा है ना पंचर, तो लीक होल में यही पंचर लगाया जाता है। लीक हो रखा तो यही पंचर लगाएंगे ना हम। लगा दिए, बंद हो गया। ठीक है ना, ओके ठीक है। और देखिए पंचर लगा के दिखाएंगे। पंचर हो चुका है, चेक कर लेंगे। यहाँ पंचर है, इसको ले लेता हूँ। मार दिए चुक। पंचर कैसे लगा तो लगा के दिखा रहा हूँ। दो पंचर इसमें है। काफी बड़ा है। तो इसको लगाएंगे ये पंचर। उसको ऐसे भर लेना है और जहाँ पे निकल रहा है हवा, वहाँ पे थोड़ा छेद कर लेना है। और ज़्यादा बड़ा छेद मत करना, क्योंकि हम तो ऐसे लगाएंगे, अपना अपना ट्रिक है। तो मैं डायरेक्ट लगा दिया हूँ, क्योंकि जहाँ पे जैसा लगता है पंचर वैसा लगाएगा। ये काट देंगे यहाँ से, ये काट दिया हूँ, देख देते हैं। अब लीक नहीं हो रहा, पहले ज़्यादा हो रहा था। अब दूसरा वाला देखिए यहाँ पे, ये यहाँ पे ये लीक हो रहा है, यहाँ भी लगा देंगे। आज दिनामान से कोई ब्लॉग नहीं बना पाया था, तो रात में बनाया है ब्लॉग। लग गया पंचर यहाँ पे, ओके। लाइक करना, वीडियो दबा करना दोस्तों। आज वीडियो में इतना ही। आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें दोस्तों पास। पंचर लग गया, ऐसे ही लगाए अपने बाइक में। हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल बीके मिस्त्री। दोस्तों उल्टा घुमा पंचर लगा के एक नया पंचर आया हुआ है स्क्रू वाला। तो कील जैसे निकालोगे वैसा ही पंचर लगा दिया। 60 पॉइंट हुआ है। और स्टार वाला होता है वही पंचर है, उसमें थोड़ा रबड़ लगा होता है चारों तरफ। तो वो पूरा वीडियो देखे दोस्तों, तो कील निकाल के लगा दिया जाएगा पंचर।
तो दोस्तों काफ़ी शोर शराबा रोड पे हो रहा है और काफ़ी मोटा कील लगा हुआ है, बड़ा भी है, तो अंदर तक घुस गया पूरा, तो निकल नहीं रहा है। थोड़ा दिक्कत हो रहा है निकालने में, तो निकल जाएगा। उसके बाद पंचर लगा दिया जाएगा इसमें। जौन सा पंचर लगाया जाएगा इसमें, तो देखिए पूरा वीडियो दोस्तों। कमेंट में लिखें दोस्तों कैसा पंचर है, क्योंकि पहले इसमें ज़्यादा ही मेहनत लगता था, अब मेहनत नहीं लगता है उतना। अब जैसे देख सकते हैं इसमें पंचर लगा दिया जाएगा स्क्रू वाला। तो एक कील निकाल के देख सकते हैं यहाँ पे कितना बड़ा कील निकलेगा, झाड़ निकल रहा है यहाँ से। दोस्तों बहुत बड़ा कील निकल रहा है। तो यहाँ पे ये वाला पंचर लगा है स्क्रू वाला, यहीं टाइट कर दिया जाएगा। बहुत ही आसानी से वीडियो शेयर भी करें दोस्तों के पास जिनके पास व्हीकल हैं, तो ऐसा ही अपने हाथ भी काम कर सकते हैं। देख सकते हैं एक पेचकस से सिर्फ फंसा दिया जाएगा। टाइट कर दिया जाएगा। दोस्तों लाइक वीडियो को ज़रूर करें। आज के वीडियो में इतना ही दोस्तों। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद बहुत।